की है। चलो फूल तोड़ते हैं। अरे देखो वो नटखट काना आ गया। वो हमारी मटकी लेगा तो सारा माखन खत्म कर जाएगा। हमें कारको हाँ यार। अरे देखो वो डर से भाग भी गया। चलो फूल तोड़ते हैं। चल इसकी सुगंध तो बहुत अच्छी है। ये मैं कृष्णा को भी दूंगी। अरे बहुत भूख लगी, कुछ खाना भी है। अब क्या खाऊं? हाँ माखन खा लेती हूँ। अरे हमारा माखन किसने खाया? जरूर वो नटखट काना ने ही खाया। चलो यशोदा माँ की शिकायत करते हैं। यशोदा माँ ओ यशोदा माँ, आज कृष्णा ने हमारा सारा माखन खत्म कर लिया। यशोदा माँ ओ यशोदा माँ, कृष्णा ने हमारा सारा माखन खत्म कर दिया। यशोदा माँ ओ यशोदा माँ, कृष्णा ने हमारा सारा माखन खत्म कर दिया। ऐसे लगता है यशोदा माँ घर पर नहीं है। कोई बात नहीं।